بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ آج کی ویڈیو میں ہم نائنتھ کلاس میتھمیٹکس چیپٹر نمبر ٹو کے موسٹ امپورٹنٹ لانگ کویسچنز کریں گے۔ تو زیادہ چانسز ہوتے ہیں کہ وہ آپ کو کویسچن دے گا 2.4 ایکسرسائز میں سے، یا پھر اس کی ریویو ایکسرسائز میں سے بھی دے سکتے ہیں۔ تو آج کی ویڈیو میں ہم 2.4 ایکسرسائز کریں گے، اگلی ویڈیو میں ہم اس کی ریویو ایکسرسائز کریں گے۔ تو چلیے ہم دیکھتے ہیں 2.4 میں کون سے کویسچن امپورٹنٹ ہیں۔ ایک تو کویسچن نمبر 1 کا پارٹ نمبر 1 اور پارٹ نمبر 4 ہے، اس کے بعد اسی ایکسرسائز کا کویسچن نمبر 2 ہے، اور کویسچن نمبر 3 کا پارٹ نمبر 2 ہے۔ آج ہم اس کے یہ 4 کویسچنز کریں گے۔ تو چلیے ہم پہلے کر لیتے ہیں کویسچن نمبر 1 کا پارٹ نمبر 4۔ اس کو آپ نے سمپلیفائی کرنا ہے۔ سمپلیفائی جب کرنا ہو، سب سے پہلے آپ نے یہ دیکھنا ہے کن نمبرز کی پاور ہے، جیسے 81 کی پاور ہے، 3 کی پاور ہے، جس کی پاور ہو اسے آپ نے چیک کرنا ہے کہ ہم مزید سمپلیفائی کر سکتے ہیں۔ جیسے 81 کیا مزید سمپلیفائی ہو سکتا ہے؟ بالکل ہو سکتا ہے۔ یاد رکھیں، یہ کچھ میں آپ کو بتاتا ہوں جو سمپلیسٹ فارم ہے، 2 ہے، 3 ہے، 5 ہے، 7 ہے، اس طرح کی فارمز بنیں گی، یہ سمپلیسٹ فارمز ہیں۔ جیسے یہ دیکھیں، 3 پہلی سمپلیسٹ فارم ہے، اس سے مزید آپ سمپلیفائی نہیں کر سکتے، یہاں سے بھی 3 کو یا کہیں پہ 2 ہو۔ تو 81 بھی سمپلیسٹ جب ہوگا، اسے سمپلیفائی کیا جائے گا، ان میں سے کوئی بنے گا، ٹھیک ہے، ان میں سے کوئی بنے گا۔ جب آپ 243 کو سمپلیفائی کریں گے، انہی میں سے کوئی بنے گا، ٹھیک ہے۔ چلیے ہم پھر سمپلیفائی کرتے ہیں۔ پہلے کس کو کرنا ہے؟ 81 کو، 81 3 سے ڈیوائڈ کریں، 3 دو بار 6، 2 آگے چلا گیا، کیا بنا؟ 21، 3 7 بار 21، پھر 3 پہ، 3 9 بار 27، 3 3 بار 9، 3 1 بار 3، تو یہ کتنے بنے؟ 3 3 کی پاور 4 بنی، یعنی 3 4 دفعہ آیا۔ یعنی ہم اسے لکھ سکتے ہیں، 81 کو ہم لکھ سکتے ہیں کہ 3 کی پاور 4، یعنی 3 4 دفعہ آیا ہے۔ تو پہلے پاور میں کون موجود ہے؟ n، اسے بھی آپ 7 لکھ لیں، کیونکہ پاورز آپس میں ملٹیپلائی ہوتی ہیں، یہ 7 لکھ لیا ہم نے۔ 81 کو جب سمپلیفائی کیا تو 3 کی پاور 4 بنی، دیکھیں نا، 3 4 دفعہ آیا، تو ہم نے لکھ دیا 3 کی پاور 4، یعنی 3 4 دفعہ آیا، 7 n ہے تو n بھی ہم لکھیں گے۔ آگے جو ڈاٹ ہے، اس کا مطلب ملٹیپلائی ہے، کون ساتھ ملٹیپلائی ہو رہا ہے؟ 3 کی پاور 5، 3 پہلی سمپلیفائی ہے، اسے پھر اسی طرح لکھ لیں، ٹھیک ہے، اسی طرح لکھ لیں۔ آگے دیکھیں، یہ 3 بھی پہلی سمپلیفائی ہے، مائنس لکھ کے یہ لکھیں 3، اور اس کی پاور کیا ہے اوپر؟ 4n-1، ٹھیک ہے۔ اب 243 کو سمپلیفائی کریں، 243 کو میں یہاں بھی کر دیتا ہوں، کیونکہ یہ بھی 3 پہ تقسیم ہوتا ہے، یہاں پہ میں کر دیتا ہوں، 3 8 بار 24، بلکہ یہ ہی سمجھ لے بننا ہے، یہ دیکھیں، 3 8 بار 24 اور 3 1 بار 3، اس کو جب آپ سولو کریں گے 81 ہی بنے گا۔ اس کا مطلب جو ہم نے 81 کو سولو یہاں سے کیا ہے نا، ایک سٹیپ اس سے بھی پیچھے چلے جائیں تو یہ بنے گا 243۔ تو اس کا مطلب اس میں 3 کی پاور 5 بنتی ہے، اس کی پاور کیا بنتی ہے؟ 3 کی پاور 5۔ اگر 243 کو آپ سولو کرتے ہیں تو یہ بنتی ہے 3 کی پاور 5، 3 کی پاور 5، یہ نہیں بھی، اس کو بھی آپ نے سمپلیفائی کر دیا۔ دیکھیں نا، جو بھی آپ کی سمپلیسٹ فارم بنتی ہے، یا تو 2 ہوگی، 3 ہوگی، 5 ہوگی، 7 ہوگی، اس طرح کی یہ فارمز بنیں گے۔ ڈینومینیٹر دیکھیں، 9 کو سولو کریں، ٹھیک ہے، 9 کو سولو کریں، تو 9 ہوتا ہے 3 کی پاور 2، 9 ہوتا ہے 3 کی پاور 2، کیا ہوتا ہے؟ 3 کی پاور 2، لیکن پہلے اوپر کون موجود ہے؟ وہاں پہ دیکھیں، پہلی آلریڈی پاور موجود ہے 2 کی پاور 2n، ٹھیک ہے، یہ 2n 7 لکھے ہوئے ہیں پہلے، یعنی 9 کے اوپر جو پاور ہے 2n ہے، ٹھیک ہے، 2n، تو 9 کی جگہ ہم نے لکھ دیا 3 کی پاور 2،
एक दो ये तो एक दो पहले मौजूद है, दो दो बार चार डायरेक्ट ये लिख लेते हैं हम, क्योंकि हमें पता तो है ही है ना, नौ नौ क्या होता है, 3 की पावर 2, दो पहले यहाँ पे मौजूद है, हम लिख देते हैं 4n, दो दो बार चार, ठीक है, बिल्कुल इजी है ना, आसान है, कोई मुश्किल नहीं। 9 को हमने लिख दिया 3 की पावर 2, और दो ये मिला के यानी चार, दो दो बार चार, ठीक है, दो दो बार चार। तो ये पहले सिंपलेस्ट फॉर्म है, 3 की पावर 3, 3 की पावर 3। तो सबसे पहले हमने क्या पहला स्टेप किया है, जिनकी पावर्स होती हैं उन्हें आपने चेक कर लेने, क्या मज़ीद आप सिंपलीफाई कर सकते हैं। 81 को हम कर सकते हैं 3 की पावर 4, तो n मल्टीप्लाई हो रहा है, मैंने वैसे लिख दिया। उसके बाद ये 3 पहले ही सिंपलीफाई हो चुका है, 243 होता है यानी 3 की पावर 5। नीचे 9 को हमने चेक किया 3 की पावर 2, तो 2 पहले ऊपर मौजूद है, 2 2 पर 4 है, ठीक है, 3 की पावर 3। पहला स्टेप ये हमने किया। अब दूसरा स्टेप आपने ये याद रखना है कि जिनके बेस सेम होते हैं, बेस पावर के नीचे जो होती है वो आपकी बेस होती है, यानी जिसकी पावर हो वो आपका बेस होता है। अगर बेस सेम हो तो एक दफ़ा लिखे जाते हैं, अगर बेस सेम हो तो एक दफ़ा लिखे जाते हैं। पावर्स को इकट्ठा कर लेते हैं हम, पावर्स को क्या करते हैं, इकट्ठा करते हैं यानी जमा करते हैं, यानी 4n+5, ठीक है। दोबारा सुन लें, अगर बेस सेम हो तो एक दफ़ा बेस लिखा जाएगा, पावर्स को इकट्ठा कर लेते हैं। आगे माइनस है, माइनस लिखें, यहाँ पे भी देखें बेस सेम है, 3 है, यहाँ भी 3 है, बेस सेम हो एक दफ़ा लिख कर उनकी पावर्स को इकट्ठा कर लेना है, इसको जमा कर लें इसमें, यानी 4n-1, इसको किस में जमा करना है, ये 5 में, ये लें भी जमा 5। नीचे आए, नीचे भी चेक करें, ये बेस सेम है, 3, यहाँ भी 3 है, बेस सेम हो तो एक दफ़ा लिखना है और इनकी पावर्स को इकट्ठा करना है, यानी 4n में किसको जमा करना है, इस 3 को, ये नहीं भी इस 3 को हमने जमा कर दिया। तो दूसरे स्टेप में हमने क्या किया कि बेस सेम हो तो पावर्स इकट्ठी होती हैं। चलें जी, ठीक है, अब नीचे आए, पहले आपने उस चीज़ को सॉल्व करना है जिसमें माइनस कुछ हो रहा है, यहाँ पे देखें ये 1 माइनस हो रहा है, यानी 5 में से, पहले इसको आप सोल्व करें। वो बताता हूँ कि इसको सोल्व क्यों पहले करना है। 4n 5 में से 1 माइनस किया तो 4 बच गए, ठीक है, 5 में से 1 माइनस करें तो पीछे 4, यानी 4n 5 में से 1 माइनस किया 4। लेकिन यहाँ पे देखें 3 की पावर क्या है, 4n+5, 4n यहाँ भी 4n है, लेकिन कुछ डिफरेंस है, कुछ फ़र्क है, यहाँ पे 5 है, यहाँ पे क्या 4 है। तो हम चाहते हैं कि किसी तरीके से हम 4 बनाएं, यानी ये बनाएं, हम चाहते हैं कि 4n+4 बनाएं, ताकि जो हिस्सा सेम होता है हम उसे कॉमन कहते हैं, वो हम बाहर कॉमन निकाल सकते हैं। लेकिन मसला ये बना है, लेकिन यहाँ पे पावर टोटल है 5, लेकिन हमें क्या चाहिए, 4, हमें क्या चाहिए, 4। तो इसका मतलब 4 और 1 5 होता है, तो इस वजह से हम 1 3 अलग कर देते हैं, 1 3 अलग। जब इकट्ठा करेंगे बेस सेम है तो इनको इकट्ठा करेंगे यानी जमा करेंगे तो ये 1 5 में जमा होगा, दोबारा हमें यही मिलेगा, यही 3 की पावर 4n+5, यही हमें दोबारा मिलेगा, ठीक है। तो हमने 5 को क्या किया है, 4 में कन्वर्ट कर दिया, 5 को 4 में हमने चेंज कर दिया है, उसकी वजह मैंने आपको बता दी है। हम ये चाहते हैं कि ये हिस्सा सेम हो जाए, ये हिस्सा सेम हो जाए, तो ये 4 अलग, 1 1 ये अलग, टोटल 5 बनते हैं, ठीक है। यहाँ से सॉल्व करने के 2 3 तरीके हैं, लेकिन मुझे जो आसान लगे वो यही लगा है, इस वजह से मैंने इसी तरीके से करवाया। अगर फिर भी आपको मुश्किल लगता है, मुश्किल लगे तो आपने बता देने, एक दो और तरीका है, उस तरीके से भी मैं आपको करवा सकता हूँ, ठीक है। तो नीचे आए, नीचे वैसा का वैसा लिख दें, 3 की पावर क्या है, 4n+3, 4n+3। अभी तक हमने 3 स्टेप किए हैं। पहला स्टेप हमने किया कि जिसकी पावर हो उसे आपने सिंपलीफाई करना है, तो देखें यहाँ पे 3, इसको भी सिंपलीफाई कर सकते हैं, 9 को भी किया। उसे आगे वाला जो स्टेप था कि बेस सेम हो तो पावर्स इकट्ठी होती हैं, बेस सेम हो तो पावर्स इकट्ठी होती हैं। तीसरा स्टेप ये किया कि ये तो प्लस हो रहा है, लेकिन यहाँ पे कुछ माइनस हो रहा है, पहले हम इसको लिखते हैं, 5 में से 1 माइनस किया 4, तो हम चाहते हैं कि ये 5 भी 4 ही बने, ये 5 क्या बने, 4 बने। तो
तो फिर इसका मतलब चार और एक पाँच होता है, एक दिन हमने फिर अलग कर दिया। उसकी वजह क्या थी मैंने बता दिया कि ये साथ जो चीज़ सेम होगी हम उसे कामन कहेंगे। तो कामन को बाहर लिखते होते हैं, यानी इसको हम बाहर लिखेंगे, फोर एन प्लस फोर। जो चीज़ कामन होती है उसको हम दोबारा नहीं लिखते, उसको हम दोबारा नहीं लिखते, क्योंकि ये इसके साथ कैंसिल हो जाएगी। ये पावर्स क्योंकि सेम है, ये थ्री इसके साथ कैंसिल, तो एक ये थ्री आएगा। थ्री की पावर वन लिखें ना लिखें, ये उसी तरह लिख सकते हैं हम। थे जो चीज़ कामन लेते उसको दोबारा लिखते, यहाँ पे फिर क्या आ गया तीन। आगे ये देखें, जो चीज़ सेम हो वो आपस में कैंसिल हो जाती है, यानी यहाँ पर वन आ गया। जो चीज़ आप कामन लेते हैं असल में आप नीचे डिवाइड करते हैं, जब डिवाइड यही चीज़ इसके नीचे होगी, ये हिस्सा सेम होने की वजह से कैंसिल होगा, ये थ्री उसी तरह लिखा जाएगा। जब ये इसी के नीचे डिवाइड होगा तो सेम होने की वजह से कैंसिल होंगे, नीचे क्या आएगा वन। ठीक है, नीचे क्या बचा हुआ है, नीचे था आपके पास थ्री और ऊपर पावर है फोर एन प्लस थ्री। अच्छा, यहाँ पे मुझे एक और चीज़ बताएं, आपने कहा था बेस सेम हो तो उनको इकट्ठा कर देते हैं, उनको इकट्ठा कर लेते हैं एक जगह पे। अब कहाँ पे आपने इकट्ठा करना है, जिसकी पावर ज़्यादा हो। 4n यहाँ भी 4n है, अभी तक ये नहीं पता चला ग्रेटर कौन है। आगे वाला देखिए 4 ये 3, इसका मतलब ये ऊपर वाला ग्रेटर है, वहाँ पर हम इकट्ठा करेंगे। ठीक है, यानी दो बेस दिए गए हैं जिसकी पावर ग्रेटर हो, वहाँ पर हम पावर्स को इकट्ठा करते हैं, पावर्स को क्या करते हैं वहाँ पे इकट्ठा करते हैं। इसका मतलब ये नीचे वाली पावर को हम ऊपर लेकर जाएंगे। जब ऊपर नीचे से कोई चीज़ ऊपर जाती है तो पावर्स जो होती हैं वो उनके साइन चेंज होती हैं। ये प्लस फोर एन है, ये प्लस थ्री है, ये ऊपर जाके क्या होगा माइनस, यानी माइनस फोर एन और माइनस थ्री। दोबारा सुन लें, बेस सेम होने की वजह से हमने कोई एक बेस लिखना है, कौन सा लिखेंगे जिसकी पावर ग्रेटर होगी। तो ये फोर है, यहाँ पे थ्री है, इस वजह से ये पावर जब नीचे से ऊपर जाएगी फिर माइनस होगी। तो ये नीचे ये थ्री को मैंने सोल्व कर दिया क्योंकि इनकी पावर्स को मैंने इकट्ठा किया, तो यहाँ से तीन में से एक माइनस करेंगे क्या आएगा, दो आएगा। ये दो भी मैं लिख लेता हूँ यहाँ पर। ठीक है, ब्रैकेट में लिखना चाहते हैं ब्रैकेट में लिख लें, या ये डॉट का मतलब ही क्या होता है मल्टीप्लाई, या चलें ब्रैकेट ही लिख लें। तो यहाँ पर देखिए आपका नीचे आंसर आ गया, आंसर आपका क्या आ रहा है, यहाँ पे देखें ये 4n ये भी 4n, जो चीज़ सेम हो यानी एक प्लस हो एक माइनस तो वो कैंसिल हो जाती है, यानी यही समझ लें 4n में से 4n माइनस किए तो ये सिफर, यानी आंसर आ गया। चार में से तीन माइनस किए एक, तीन की पावर क्या बन गई एक, क्योंकि फोर में से जब तीन थ्री माइनस करेंगे तो क्या आएगा एक। यहाँ पे हम लिख देते हैं थ्री की पावर वन और आगे यहाँ पे क्या है टू, तो थ्री की पावर वन का मतलब थ्री है, थ्री टू टाइम सिक्स, इसका आंसर क्या आ गया सिक्स। तो ये आपका आंसर है। तो उम्मीद करता हूँ कि ये इतना कोई मुश्किल नहीं था, अगर आपको वाकई इसकी समझ आ गई है तो आपने इसी वीडियो को नीचे लाइक कर देना है, अगर आपको समझ आ गई आपने लाइक कर देना। और उसके अलावा जो स्टूडेंट्स चैनल पर नए आए हैं वो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि इस तरह की मज़ीद वीडियोज़ आप तक पहुँचती रहें। चलें भी इसे आगे वाला सॉल्व करते हैं, पार्ट नंबर वन बाद में करते हैं, ये टू टू की तरफ है। अभी आपने बात की है कि जिनके बेस सेम हों उनकी पावर्स इकट्ठी की जाती हैं। ये देखें ये एक्स और ये भी एक्स है, ठीक है, तो बेस सेम हों तो पावर्स को आप इकट्ठा कर देते हैं, क्या करते हैं पावर्स को इकट्ठा यानी जमा कर लेते हैं। लेकिन जमा तो कर लेते हैं, लेकिन जब कोई पावर नीचे हो जब वो ऊपर जाएगी फिर तो माइनस होगी, प्लस है तो क्या होगी माइनस होगी। ये लें भाई, बेस सेम होने की वजह से एक बेस लिखा गया, ठीक है, तो नीचे वाला भी प्लस है ऊपर जाके माइनस होगा। तो बाहर कोई पावर थी, क्या थी बाहर पावर ऊपर, ए प्लस बी, ए प्लस बी। तो उसके बाद ये ब्रैकेट छोटी सी लिख ली यहाँ पर। अच्छा, ये मल्टीप्लाई हो रहा है, ये मल्टीप्लाई करें। अभी आपने कहा बेस सेम हो तो पावर्स एक जगह इकट्ठी होती हैं, तो इसका मतलब ये नीचे वाला सी जब ऊपर जाएगा तो माइनस हो जाएगा, यानी बी माइनस सी। तो ऊपर पावर क्या है, बी प्लस सी,
ठीक है, पावर यानी मल्टीप्लाई हो रही है, पावर्स आपस में क्या होती हैं, मल्टीप्लाई होती हैं। ब्रैकेट का मतलब क्या है, मल्टीप्लाई, इसीलिए मैंने ब्रैकेट लिख दी है। अच्छा भाई, तो इसका मतलब ये ए भी जब ऊपर जाएगा तो क्या होगा, सी में से माइनस होगा, यानी एक्स सी माइनस ए, सी माइनस ए, तो बाहर क्या है, सी प्लस ए, सी प्लस ए। अच्छा एक बात आपने याद रखनी है, साइड पे बताता हूँ आपको, ए प्लस बी, ठीक है, फिर मैं यही चीज़ आगे लिखता हूँ ए माइनस बी। अगर दो चीज़ें एक जैसे मल्टीप्लाई हों, यानी ये ए है आगे भी ए है, बी है आगे भी बी है, ये चीज़ें सेम है, क्या डिफरेंस है, एक में प्लस आ रहा है एक में माइनस। जब इस तरह की आपको फॉर्म मिलती है ना, जो माइनस वाला हिस्सा होता है ना, उसके लहदा लहदा स्केल लिया करें, उसके लहदा लहदा स्केल ले लिया करें, ये एक फार्मूला बन जाता है। यहाँ भी आए, अभी आपने कहा है अगर सेम चीज़ें आपको मिले, ए ए बी बी, क्या डिफरेंस हो, एक में प्लस हो एक में माइनस, माइनस वाली माइनस वाले के क्या करनी है, अलहदा अलहदा स्केल लेनी है, ये ए का अलहदा स्केयर माइनस बी का अलहदा स्केयर, अगर मल्टीप्लाई का साइन उसी तरह, ये एक्स लिखें तो यहाँ भी देखें बी फिर बी आ रहा है, सी फिर सी आ रहा है, इसका मतलब ये फार्मूला बनता है माइनस वाली जो, माइनस वाला जो हिस्सा है उसके अलहदा अलहदा स्केल लेंगे, माइनस वाले हिस्से के अलहदा अलहदा स्केल लेंगे। फिर आगे जो तीसरे उसको भी आप चेक करेंगे, तो उसको आप चेक करते हैं सी ए, यहाँ भी क्या है सी ए, एक में प्लस एक में माइनस, माइनस वाली के अलहदा अलहदा स्केल लें, ठीक है। अच्छा फिर दोबारा क्या बना है, फिर दोबारा बेस सेम है, आपने कहा बेस अगर सेम हो, पावर्स इकट्ठी होती हैं, तो इसका मतलब एक दफ़ा एक्स लिख लें, पावर्स को इकट्ठा कर दें, ए स्केयर माइनस बी स्केयर, एक ये पावर है, उसके बाद है एक आपके पास बी का स्केयर माइनस सी स्केयर, और उसके बाद आपके पास एक है सी स्केयर माइनस ए स्केयर। तो जब बेस सेम हो, जब बेस सेम हो तो एक दफ़ा लिखते हैं, पावर्स इकट्ठी करते हैं यानी जमा करते हैं, जमा, ये तीनों पावर्स को आपने क्या कर दिया, जमा कर दिए। लेकिन जब कोई डिनोमिनेटर में कोई पावर हो, जब ऊपर जाएगी उसका साइन चेंज करते हैं, लेकिन इनमें देखें कोई भी डिनोमिनेटर यानी बटे में नहीं, इस वजह से इनके साइन चेंज नहीं किए। ये प्लस ए है, ये माइनस ए के साथ कैंसिल, माइनस बी प्लस बी के साथ कैंसिल, माइनस सी प्लस सी के साथ कैंसिल, यानी आपस में कैंसिल हो गए, ऊपर बच गया ज़ीरो। तो जिसकी पावर ज़ीरो हो वो वन के इक्वल होता है, तो यही हमने साबित करना था, यही हमने प्रूव करना है कि ये जो चीज़ है ये वन के इक्वल होती है, ये लेफ्ट हैंड साइड वन के इक्वल है, ये हमने प्रूव कर दिया। उसके बाद क्वेश्चन नंबर थ्री देखें, थ्री का पार्ट नंबर टू। एक ये भी आपने चीज़ याद रखनी है कि आपका आंसर माइनस में नहीं होना चाहिए। लेकिन ये देखें नीचे माइनस में है, इसका मतलब इसे ऊपर लेके जाऊंगा तो क्या बनेगा, प्लस। एक तो आपने सिंपलीफाई करना है कि 216 को आप कितना सिंपलीफाई कर सकती हैं, दो एक बार दो। अब वन को अगर देखा जाए तो इससे छोटा है, अगर दो नंबर्स को इकट्ठा लिया जाए तो पहले आप ज़ीरो लिखते हैं, पहले आप क्या लिखते हैं, ज़ीरो। कुछ स्टूडेंट्स हैं उन्होंने डायरेक्टली कहना है, ये करना है दो एक बार दो, दो आठ बार सोलह, आठ जो लिखेगा गलत होगा। एक नंबर को लेते हैं अगर वो छोटा हो, फिर जब दोनों को इकट्ठा लिया जाता है पहले सिफर लिखते हैं, दो आठ बार सोलह आप लिखें, या वैसे देख लें दो पे आप डिवाइड करें, दो इसका हाफ है, इसका हाफ 108 बनता है, दो पाँच बार और दो चार बार, यानी 108 का हाफ ये, दो दो बार एक आगे चला गया, 14 दो सात बार, तीन नौ बार, तीन तीन बार, तीन एक बार, ये बना तीन की पावर दो की पावर दो की पावर तीन और तीन की पावर तीन, यानी 216 की जगह लिखा जा सकता है दो की पावर तीन और तीन की पावर तीन। कोशिश करें वो आपने पावर्स बनानी है जो ये बटे में तीन है ना, इस तरह की पावर्स बने ताकि वो उसके साथ कैंसिल हो जाए। ये देखें 216 को इस तरह लिखा जा सकता है दो की पावर तीन
तीन की पावर तीन, और ऊपर क्या है टू बाय थ्री। अगर 25 का सबको पता है, पाँच की पावर दो होता है, पाँच की पावर दो, और ऊपर क्या है वन बाय टू। अच्छा ये फ्रैक्शन में जो नंबर है ये नेगेटिव है, मैं चाहता हूँ ये पॉजिटिव हो जाए, ठीक है। इसको अगर प्लस प्लस में लाना चाहते हैं, इसको पॉजिटिव करना चाहते हैं, ये माइनस से ऊपर जाके क्या होगा प्लस, इसको ऊपर ले जाए। ये पॉइंट का मतलब है ज़ीरो पॉइंट या सिंपल पॉइंट ही कह लें, पॉइंट 0.04 जब ऊपर जाएगा तो 1/2 बन जाएगा, 1/2, ठीक है ना। आप बटे बटे में है, जब ऊपर गया तो ये प्लस हो गया। उसके बाद ये जो आपके पास अंडर रूट है इसकी पावर होती है 1/2, इसकी जगह हम लिख देते हैं 1/2, ठीक है। ये जो फ्रैक्शन में जब ऊपर लेके जाएंगे ये इसकी पावर माइनस है, ऊपर जाके प्लस हो जाएगी। इसे सिंप्लीफाई मज़ीद करें। अब मुझे ये बताएं कि ये जो ऊपर पावर है क्या दो की है या तीन की, दोनों की है, ठीक है। ऊपर पावर इकट्ठी है, दोनों की है, अलग अलग कर दें, अलग अलग कर दें, टू बाई थ्री, थ्री की भी अलग कर दें, थ्री की पहले कौन है क्या पावर है थ्री, और ये ऊपर वाली पावर भी अलग कर दें, क्योंकि ये दोनों की है इसलिए मैंने इसकी पावर अलग कर दी, इसकी अलग कर दी। ये दो दो के साथ कैंसिल, पाँच की पावर ए का मतलब पाँच ही है। अगर आप पॉइंट को ख़त्म करना चाहते हैं, इस पॉइंट को, पॉइंट की जगह आपने डिनोमिनेटर में वन लिखना है, आगे कितने हिस्से हैं एक दो, दो सिफर लिख दें, ठीक है। ये इशारिया ख़त्म, इशारिया ख़त्म, पीछे बच गया ज़ीरो फोर, ज़ीरो फोर का मतलब फोर ही है, ठीक है। ये ज़ीरो ना भी लिखें फिर भी ठीक है। पॉइंट को अगर ख़त्म करना चाहते हैं आप ये डेसिमल को, ठीक है, अगर आप इशारे को ख़त्म करना चाहते हैं तो इसकी जगह वन बटे में लिखें फ्रैक्शन में, और आगे दो हिस्से हैं तो इसकी जगह दो ज़ीरो लिख लें आप। तो ऊपर पावर कितनी है, ऊपर पावर है 1/2, तो और सब की पावर ऊपर क्या थी, सब की ऊपर पावर थी 1/2। अगर आप इसको देखते हैं तो ये कैंसिल होता है, कैंसिल करें, चार एक बार चार, चार दो बार आठ, दो आगे चला गया बीस, चार पाँच पर बीस, चार पाँच पर बीस, पच्चीस का आपको बताइए ना पाँच की पावर दो होती है, पाँच की पावर दो, अच्छा भाई ये कैंसिल तीन तीन के साथ, दो की पावर दो लिखने भी, दो की पावर दो, ये तीन तीन के साथ कैंसिल, तीन की पावर दो लिखने भी, तीन की पावर दो, आगे पांच उसी तरह, ठीक है, पांच उसी तरह। ये 1/2, वन की पावर 1/2 वन ही रहेगा, वन की जितनी भी पावर लें वन वन ही रहता है। अब ये 1/2 नीचे 25 की लें, 25 को हम लिख सकते हैं पाँच की पावर दो, पाँच की पावर दो, ये 25 को मैंने लिखा पाँच की पावर दो, लेकिन इसकी ऊपर पावर है 1/2, इसकी पावर है ऊपर 1/2, लेकिन उसके बाहर भी एक पावर है, उसको भी आपने लिखना है, उसको आपने इग्नोर नहीं करना, जो नहीं लिखेगा वो गलत हो जाएगा, उसको आपने लाजमी लिखना है, ठीक है। इस 25 को मैंने 1/1/2 एक ही होता है, 25 को पहले मैंने लिखा 5/2, लेकिन इसके ऊपर पावर मौजूद है 1/2, वो भी मैंने लिख दी है। अब देखें ये कैंसिल होती हैं पावर्स, तो क्या बच गया एक, पाँच बच गया। अच्छा भाई ये 1/2 जो पावर है सब की है, सब के लिए अलग कर दें, इसकी पावर अलग कर दें 1/2, थ्री के लिए अलग कर दें, थ्री के लिए, थ्री की पहले पावर कौन सी है दो है, ऊपर वाला 1/2 भी अलग कर दें 1/2, ठीक है 1/2। उसके बाद इसके लिए भी अलग करना है। अब यहाँ पे ये देखें पावर कैंसिल, पाँच बचा है, पाँच पाँच के साथ कैंसिल, तो यहाँ पे क्या बच गया एक, एक की पावर भी लिखें 1/2, 1/2, ठीक है। यहाँ पे पाँच बचा है, ठीक है, ये पावर्स कैंसिल, पाँच बचा है, पाँच पाँच के साथ कैंसिल, ये समझ लीजिए ये कैंसिल हो गया, वन बचा, वन की पावर मैंने लिख दी है,
अब ये देखें, ये दो दो के साथ कैंसिल, दो दो की पावर एक दो ही होती है, ये इसके साथ कैंसिल, तीन की पावर एक तीन ही होती है। तो ए की पावर वन बाई टू लेंगे, एक ही रहेगा, एक जितनी भी पावर लें वही आ जाता है, ठीक है। तो आपके पास क्या बन गया, दो तीन बार छः, छः एक बार छः, ये आपका आंसर है। उसके बाद आखिरी बचा है, ये ज़रा मुश्किल है, चलिए हम कोशिश करते हैं आसान हो। सबसे पहले तो आपने ये देखना है कि पावर्स प्लस में होनी चाहिए, पावर्स क्या होनी चाहिए, प्लस में। चलें उसको बाद में करते हैं, पहले 243 को सिंपलीफाई करें। ये पहले ही हम कर चुके हैं, यहाँ पे कहाँ गए, ये देखें, ये बनती है तीन पाँच दफ़ा आए थे। लेकिन तीन पाँच दफ़ा लिखने का कोई फ़ायदा नहीं, अगर मैं लिखता हूँ ना तीन की पावर पाँच, तो याद रखें ऊपर पावर है माइनस दो बटा तीन, क्या है, तो इसका मतलब अगर आप लिख देते हैं तीन की पावर पाँच तो उसका कोई फ़ायदा नहीं, क्योंकि हम उस तरह की पावर बनाने की जो नीचे वाला तीन है ये कैंसिल हो जाए, नीचे वाला तीन कैंसिल हो जाए। तो इसका मतलब हमें चाहिए कि तीन की पावर पाँच को कुछ इस तरह लिख लेना कि तीन की पावर तीन और तीन की पावर दो कर देते हैं, तीन की पावर दो। इसका क्या फ़ायदा है, ये जो तीन है इसके साथ कैंसिल हो जाएगा, उतनी पावर आपने बनानी है जितनी फ्रैक्शन में नीचे दी गई हो ताकि कैंसिल हो जाए। 243 में आते हैं, टोटल आते हैं तीन पाँच दफ़ा आएंगे। ये जो पाँच दफ़ा आए हैं मैंने लिख लिया तीन की पावर तीन और तीन की पावर दो, ठीक है, इसका फ़ायदा मैंने बता दिया। जो 32 है इसको आप सिंपलीफाई करें, ए दो पे करें, दो एक बार दो, दो छः बार बारह, दो आठ बार सोलह, दो चार बार आठ, दो बार एक, दो तीन चार पाँच, हम लिख देते हैं दो की पावर पाँच। देखें ना इसकी जितनी पावर बनी है उतनी ऊपर फ्रैक्शन में मौजूद है नीचे बटे में, तो ये इसके साथ कैंसिल हो जाएगी इजीली। तो 196 को सिंपलीफाई करें, 196 दो पे करें, दो नौ बार अठारह, एक आगे चला गया सोलह, दो आठ बार सोलह, दो चार बार आठ, एक आगे चला गया दो नौ बार अठारह। अब सात पे, सात सात पर उनचास, सात एक बार सात, यानी हम लिख सकते हैं 196 की जगह हम लिख सकते हैं भाई दो की पावर दो, दो की पावर दो, और हम लिख सकते हैं सात की पावर दो, ठीक है, लिख सकते हैं। और इसके ऊपर पावर है माइनस एक, इसकी पावर है माइनस एक। और अगर हम ये जो स्केयर रूट है इसको अगर हम ख़त्म करना चाहते हैं तो इसकी जगह फिर आपने लिख देना है वन बाई टू, क्या लिख देना बाहर, वन बाई टू, इस जेजर की जगह आपने लिख दिया वन बाई टू, ठीक है, इसकी जगह आपने वन बाई टू लिख दिया। चलें भाई, वन बाई टू जो आपने लिखा है जेजर की जगह, अब साथ हमने इनकी पावर्स को प्लस में लेके आना है। प्लस कोई चीज़ कब होती है, अब ये देखें, ये ऊपर पावर है माइनस दो बटा तीन, अगर इसे प्लस में लेके आना चाहते हैं तो नीचे ले आए भाई, सिंपल हल है, इसको नीचे लिख लें, यानी तीन की पावर तीन, दो की पावर दो, जब ये नीचे आएगा तो क्या हो जाएगा, प्लस दो बटा तीन, ठीक है, टू बाय थ्री। ये ऊपर वाले को नीचे लेकर आएंगे तो प्लस हो जाएगा, ये इसके साथ कैंसिल, पाँच पाँच के साथ कैंसिल। तो लेकिन दो की पावर जो बनी है वो माइनस एक है, अगर प्लस में लेके आना चाहते हैं दो नीचे ले आएँ तो इसकी पावर माइनस वन प्लस वन हो जाएगी, ठीक है। अब इसकी भी कुछ पावर देखे माइनस में है, जब ये माइनस वन, जब ये देखें ये माइनस वन इसके साथ मल्टीप्लाई होगा, वन वन के साथ मल्टीप्लाई होगा, वन बाई टू क्या बनेगा, वन बाई टू, लेकिन माइनस का, इसका मतलब इस सब की जो पावर है वो बन रही है माइनस वन बाई टू, ये माइनस वन जब इसके साथ मल्टीप्लाई होगा तो ये बन जाएगा ये, ठीक है, ये माइनस यहाँ पे लिख देते हैं, ये समझ लीजिए कैंसिल, ठीक है। इसकी पावर थी
माइनस वन, लेकिन बाहर वाला जो जज़र है वो है वन बाई टू प्लस का, लेकिन ये माइनस वन उसे भी क्या कर देगा, माइनस कर देगा। अब इसे आप प्लस करना चाहते हैं, इसे ये फ्रैक्शन में नीचे है, डिनोमिनेटर है, ऊपर ले जाएं तो ये प्लस हो जाएगा। ये जब ऊपर जाएगी दो की पावर दो, सात की पावर दो, जब इसकी पावर नेगेटिव है, ये माइनस वन बाई टू है, ऊपर जाएगी तो ये बन जाएगी प्लस वन बाई टू, ऊपर जाके प्लस वन बाई टू। ये नीचे से जब ऊपर गए प्लस, ऊपर वाले दोनों जो नीचे आए हैं वो आके माइनस से नीचे आके प्लस हो गए हैं। ये दो की पावर माइनस एक प्लस एक हो गई है। अभी तक यही काम किया है, पहले हमने 243 को सिंप्लीफाई किया, 32 को, 196 को सिंप्लीफाई किया, फिर हमने पावर्स क्योंकि नेगेटिव नहीं होनी चाहिए पॉजिटिव की, ऊपर वाला नीचे आ जाए, नीचे वाला ऊपर चला जाए तो साइन चेंज हो जाते हैं, ठीक है। अच्छा भी ये इन दोनों के ऊपर पावर है अलग अलग कर दें, दो की पावर दो जो है इसकी ये पावर अलग कर दें वन बाई टू, उसके बाद है सात की पावर दो लेकिन ऊपर पावर है वन बाई टू, उसको भी अलग कर दें, वन बाई टू को अलग कर दें। नीचे आए ये जो तीन की तीन है, बाहर क्या है ऊपर पावर, वो अलग कर दें दो बटा तीन, टू बाई थ्री, ठीक है। उसके बाद ये जो दो है ऊपर पावर कितनी, दो की पावर दो, लेकिन ये ऊपर पावर जो है इसकी भी है अलग कर दें, टू बाई थ्री। दोनों की पावर्स हैं, दोनों के लिए मैंने अलग अलग कर दिया, ये दो एक अलग है, इसको वैसे लिख दें दो की पावर एक का मतलब दो ही है, ये इसके साथ दो कैंसिल, ये इसके साथ कैंसिल, ये इसके साथ कैंसिल, लेकिन ये कैंसिल नहीं होता। फिर लिखें क्या आपके पास बचा है, ये दो की पावर ए का मतलब है दो, सात की पावर ए का मतलब है सात, क्योंकि एक ऊपर नहीं लिखा जाता, अगर ये आप लिखते हैं ना तो नहीं लिखा जाता, ऑलरेडी एक होता है ऊपर। तीन की पावर दो, तीन की पावर दो बची, ये यहाँ पे ये नहीं कैंसिल होते तो लिख दें वैसा का वैसे लिख दें, ठीक है। सॉरी ये हमने गलती की है, जब ये ऊपर वाला नीचे आया, ये तीन की पावर तीन है और तीन की पावर दो थी, मैंने दो की पावर दो लिख दी, ये सॉरी ये था तीन की पावर दो, तीन की पावर दो, ये नीचे भी लिखें, ये रिमूव कर दें, दो की पावर दो नहीं बल्कि तीन की पावर दो थी, ठीक है। सॉरी ये गलती हुई है, इसको आपने खुद देख लेना, क्योंकि ये था तीन की पावर तीन, तीन की पावर दो, नीचे मैंने लिख दिया तीन की पावर तीन, तीन की पावर दो, दोनों की पावर्स हैं अलग अलग करें, तीन की ऊपर जो पावर है इसको अलग किया, तीन की दो की ऊपर जो पावर है उसको अलग कर दिया। अब देखते हैं ये तीन तीन के साथ कैंसिल, तीन की पावर दो, यहाँ पे देखें ये कैंसिल नहीं हो रहा, दो दो बट चार, चार बटा तीन, ठीक है, फोर बाय थ्री, लेकिन ये दो नहीं बल्कि क्या है तीन है, और ये आगे एक दो है उसको वैसा का वैसे लिख दें, ये दो भी कैंसिल होता है, ये दो ऊपर वाले के साथ कैंसिल, तो ये आपके पास बना है ऊपर सात, नीचे बेस सेम हों तो पावर्स को इकट्ठा किया जाता है, इनको इकट्ठा किया जाएगा, टू प्लस फोर बाय थ्री, फोर बाय थ्री। अब इस फ्रैक्शन को आपने सोल्व करना है, ये क्या आंसर बनता है, ये क्या है टू प्लस फोर बाय थ्री, इसको आपने रफ अमल में सिंप्लीफाई करना है, जो आपको डिनोमिनेटर एक ही नज़र आता है ना वही एलसीएम होता है। एक सिंपल कोई टर्म हो साथ, कोई एक फ्रैक्शन में हो जिसका डिनोमिनेटर नज़र आए वही एलसीएम होता है, और जिसका डिनोमिनेटर नहीं होता एलसीएम को उसके साथ मल्टीप्लाई कर देते हैं, तीन दो बार छः, और जब एलसीएम और डिनोमिनेटर सेम हो ऊपर वाला उसी तरह लिखते हैं, ये फोर, यानी ये बन गया सिक्स प्लस फोर टेन बाय थ्री, इसका मतलब ये जो है टू प्लस फोर बाय थ्री को सॉल्व करें तो ये बनता है टेन, टेन बाय थ्री, ये क्या बनता है टेन बाय थ्री। अच्छा यहाँ भी एक आपने बात याद रखनी, अगर आपको कहीं पे मिल जाए वन बाय थ्री, वन बाय थ्री का क्या मतलब है
थ्री का क्यूब रूट क्या है, थ्री का क्यूब रूट। अगर यहाँ पे होता थ्री की जगह ए वन बाय फोर, तो ये बनना था थ्री का जो रूट है वो फोर्थ होगा। ठीक है, जितना आपको नीचे फ्रैक्शन में नज़र आता है उतना आपने रूट बना लेना। ठीक है, क्यूब रूट, स्केयर रूट, फोर्थ रूट। जो ऊपर वाला वन होता है वो इसके ऊपर लिख देते हैं, यानी थ्री के ऊपर जो वन है वो लिखा जाएगा, या फिर थ्री के ऊपर वन जो है लिखा जाएगा। लेकिन आमतौर पर हम क्यों नहीं लिखते, क्योंकि वन को नहीं लिखा जाता। इसकी जगह अगर होता तीन की होती पावर टू बाई थ्री। अब हमें पता है कि ये फ्रैक्शन में जो तीन है इसका मतलब है इस तीन का क्यूब रूट, लेकिन जो ऊपर वाली पावर होती है, जो ऊपर वाली होती है उसको लिखा जाता है, उसको लिखा जाता है। तो इसका मतलब ये है, ये जो आपको नीचे फ्रैक्शन के अंदर जो फ्रैक्शन वाला आपको हिस्सा नज़र आ रहा है, ये तीन, इसका मतलब क्या है फिर? इसका मतलब है ये जो रूट है ये क्यूब रूट है। ठीक है, क्यूब रूट। लेकिन जो ऊपर वाली पावर, जैसे ये दस है, ये लिखी जाएगी, ये दस लिखी जाएगी। ठीक है, ये दस लिखी जाएगी। अब कोई भी नंबर हो, फ़र्ज़ किया इसकी पावर तीन है और इसका रूट भी क्या है, यानी क्यूब रूट है। जितना ऊपर रूट है यानी क्यूब रूट है, उतनी पावर हो तो वो इसके साथ कैंसिल होकर यानी इस रेडिकल से बाहर आ जाएगा, यानी तीन इसका आंसर है। तो हम ये चाहते हैं कि इसका क्यूब रूट है, बाहर तीन है, अंदर जिसकी पावर तीन बनेगी वो इस रेडिकल से बाहर आ जाएगा। इस रेडिकल से क्या करेगा, बाहर आ जाएगा। जिसकी पावर तीन होगी, जिसकी पावर क्या होगी, तीन होगी, जिसकी पावर तीन हुई वो रेडिकल से बाहर आ जाएगा। तो क्या फिर ये तीन की पावर जो टेन है इस तरह नहीं लिख सकता, तीन की पावर तीन, फिर तीन की पावर तीन, फिर तीन की पावर तीन, कितनी हुई, तीन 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 जमा तीन छः जमा तीन नौ और एक तीन ये दस। ठीक है, मैंने ऐसे क्यों लिखा है, मैं ये चाहता हूँ कि जिसकी पावर तीन हो जाएगी वो तो रेडिकल से बाहर आ जाएगा। अब मुझे बताएं कौन कौन रेडिकल से बाहर आ सकता है, ये तीन बाहर क्योंकि ये इसके साथ कैंसिल, ये थ्री आ गया। फिर इसकी भी पावर तीन है, ये भी रेडिकल से बाहर, आगे वाला जो थ्री है ये भी रेडिकल से बाहर, लेकिन ये रेडिकल से बाहर नहीं आ सकता क्योंकि इसकी पावर वन है। वन लिखें ना लिखें उसी तरह थ्री लिखा जाएगा, ये रेडिकल से बाहर नहीं आ सकता, वही बाहर आएगा जिसकी पावर तीन है। तो ये फिर उसी तरह रेडिकल में रहेगा, रेडिकल थ्री में यानी क्यूब रूट में रहेगा। तो ये आपका आंसर आ गया, ऊपर सात, तीन तीन बार नौ, नौ तीन बार सताईस। तो ये आगे वाला रेडिकल उसी तरह, तो यही आपका आंसर है। ठीक है, यही आपका आंसर है। तो आप पीछे चेक कर लें, तो ये ज़रा क्वेश्चन ज़रा मुश्किल था, इसीलिए मैंने लास्ट पे करवाया। अगर आपको मुश्किल लगता है ये दोबारा आप ये वीडियो देख लें, तो इंशाल्लाह आप खुद भी कर सकते हैं, आपने साथ प्रैक्टिस करते जाना है। तो आज की वीडियो यहाँ पे ख़त्म होती है, तो अगली वीडियो तक के लिए अल्लाह हाफिज़, थैंक्स फॉर वॉचिंग।